एवं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर एक पाणीपाग जनित विशेष सूचना सामना को आसी। बर्तमान जहाँ सूचना मिली बंगोपसागर सृष्टि होती घूर्णिमलय राज्य में 5 दिन जाए प्रबल वर्षा को नहीं संभावना जारी कर आंचलिक जलवायु केन्द्र। तेबे आगामी ओडिशा रे केउ सब जिले में अधिक अधिक मात्रा वर्षा होब, यार प्रभाव में केउ जिला अधिक अधिक पड़ो ताने वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखु, जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल में आप पाइपर। लेट नक चलते खबर पर नजर पकाइबा। तो बर्तमान जहाँ सूचना मिली पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर सृष्टि होती घूर्णिमलय यह आग को घनीभूत हो लघुचाप परिणत होबार संभावना रही। यह प्रभाव में आसंता 5 दिन जाए राज्य में प्रबल वर्षा होगा नहीं पूर्वानुमान कर विभिन्न जिले में येलो वार्निंग अलर्ट जारी कर भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना दी जाएगी। गुरुवार वर्षा पर ओडिशार 22टी जिला को येलो वार्निंग जारी करथिला बेले तेबे गंजाम, गजपति, रायगड़ा, केन्दुझर, मयूरभंज और सुंदरगढ़ जिले में अधिक वर्षा हेब बोली पाणीपाग केन्द्र आकलन करिछि। सेहिपरि राज्य में विभिन्न स्थान में वर्षा सह बिजुली घड़घड़ी हेबार संभावना रही। एबे ओडिशा रे मौसमी सक्रिय रही बेले घूर्णिमलय प्रभाव में राज्य में अधिकांश जिले में वर्षा हेबार संभावना रही। फल उपकूल दक्षिण और आभ्यंतरीण ओडिशा रे वर्षा हेबार परिमाण बढ़िबो बोली आकलन कर तेबे आगामी 2 दिन भितर ओडिशा रे प्राय जिले में वर्षार आरंभ हो बोली जलवायु केन्द्र पक्षर सूचना मिली। तेबे यह थिला आज मुख्य खबर। आपण माने केउ जिल्लारू आम वीडियो को देखुचंती, आपनक अंचल में वर्षा एवं खरार परिमाण केउ बळे रही वीडियो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट कर जणांतो। तो यह आज मुख्य खबर। जब वीडियो आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी मान सहित वीडियो को अधिक अधिक मात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल आप नुआ अच्छे प्रथम थर पर चैनल आप वीडियो देखुं चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखु, जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। ब्यूरो रिपोर्ट, स्वागत ओडिशा।